आज हम आपको जबलपुर स्थित भैरव बाबा के दिव्य मंदिर के दर्शन करा रहे हैं। यह मंदिर जबलपुर में मेडिकल कॉलेज के पास तिलहरा रोड पर स्थित है। मंदिर के निकट एक सरोवर है, पहाड़ियाँ हैं। बटुक भैरव बाबा का एक स्वरूप है। हम गर्भगृह में प्रवेश कर रहे हैं। कोई साधना करते हुए साधक एक प्रतिमा ओम शांतं पद्मासनस्थं शशीमुकुरधरे चैत्रत्रांगे त्रिनेत्रं शूलं खड्गं च वज्रं परशुमोसनं दक्षिणांगे वहन्तं नागं पाशं च घण्टां नननगर्वितं शाङ्कुशं महाभागे नागालंकारयुक्त स्फटिकमणिनिभनोमि तत्त्वं शिवाख्यम् ओम भैरवो भूतनाथस्य भूतात्मा भूतभावना क्षेत्रज्ञ क्षेत्रपालश्च क्षेत्रद क्षत्रियो विराट श्मशानवासी मांसासी खप्परासी स्मरांतकम रक्तपह पानपह सिद्ध सिद्धिद सिद्धिसेवित कंकालः कालसमन कला काष्ठा तनुकवि त्रिनेत्री भौनेत्रस्य तथा पिंगललोचनम शूलपाणि खड्गपाणि कंकाले धूम्रलोचन अणुभीरुभैरवीनाथो भूतपो योगिनीपति धनदा धनहारी च धनवान प्रतिमानवान नागहारो नागपाशो व्योमकेश कपालभृत काल कपालमाली च कमनीय कलानिधि त्रिलोचनो ज्वलन्नेत्र स्त्रीशिखा च त्रिलोकपः त्रिनेत्र तण्यो डिम्ब शान्तः शान्त जनप्रिय बटुको भव्यश्च खट्वांगवरधारक भूताध्यक्ष पशुपति भिक्षुक परिचारक धूतो दिगंबर सुरो हरिण पांडुलोचन प्रशांत शांतिद सिद्ध शंकर प्रियबांधव अष्टमूर्तिर्निधिश्च ज्ञानचक्षुस्तपोमय अष्टाधार धड़ांधार सर्पयुक्त सिगीसक भूधरो भूधराधीशो भूधरात्मज कंकालधारी मुंडो च नागयज्ञोपवेदिक ब्रह्मणो मोहन स्तंभो मारण चौवणसुता शुद्धो नीलाजनम दैत्यो दैत्य मुंडभूषित बलिभंग वैद्य वीरनाथी पराक्रम सर्वापत्तारणो दुर्गा दुष्ट भूत निवेदित कामी कलानिधि कांत कामिनी वस्त्रिध्वसी सर्व सिद्धि प्रदो वेद्य प्रभुर्विष्णुरिति वही अष्टोत्तरशतं नाम्नां भैरवस्य महात्मना मयाधिकथितं देवी रहस्य सर्वकामिकं य इदं पठत स्तोत्रं नामाष्टकमुत्तमम्।